दोस्तों नमस्कार। ये जो आप एक औषधीय गुणों से युक्त पौधा देख रहे हैं, इसको काला बांसा के नाम से जाना जाता है। बहुत ही सारे आयुर्वेदिक गुणों से भरपूर है यह पौधा। इसका प्रयोग सबसे ज़्यादा सर्दी, जुकाम, खांसी और श्वास रोग की चिकित्सा में होता है। दोस्तों ये पौधा सबसे ज़्यादा उत्तराखंड के जंगलों में पाया जाता है। सबसे महत्वपूर्ण और सबसे ज़्यादा इस औषधीय पौधे का प्रयोग खांसी के उपचार में किया जाता है। दोस्तों खांसी एक ऐसी बीमारी है जो बच्चों, जवान, बूढ़ों, किसी को भी, सभी को हो जाती है। दो तरह की खांसी आपको सामान्य रूप से हो सकती है, सूखी खांसी और बलगम वाली खांसी। लेकिन जैसा कि आप जानते हैं कि 1 सप्ताह से अधिक पुरानी खांसी होने पर आपको टीबी की समस्या भी हो सकती है। तो ये औषधि यानी काला बांसा जो है वो खांसी के लिए बहुत ही उत्तम प्रकार से रामबाण सिद्ध हुई है। बस आपको करना यह है कि काला बांसा के लगभग 20-22 पत्तों को लेकर सुखा लेना है और फिर उसको कूट लेना है। इसका पाउडर बनकर तैयार हो जाएगा। तो आप इस पाउडर में आपको 2 चम्मच शहद और मिलाना है। इस प्रकार इस पेस्ट को 1 चम्मच सुबह और 1 चम्मच रात को भोजन के बाद और सोने से पहले खा लेना है। औषधि को खाने के बाद आपको कुछ नहीं खाना है। इससे आप स्वयं देखेंगे कि आपकी पुरानी से पुरानी खांसी भी छूमंतर हो जाएगी। इसी तरह अगर आपको सांस फूलने की समस्या हो तो काला बांसा के ताज़े पत्ते लेकर सुखा लें और पाउडर बना लें। याद रहे कि आपको बाज़ार से पंसारी की दुकान से सूखे वाले पत्ते नहीं लेने हैं, ताज़े पत्तों का प्रयोग करना है। इस पाउडर का सेवन 1-2 चम्मच खाली पेट ताज़े पानी से कर लेना है। इससे सांस की समस्या जो है वो दूर हो जाएगी। सर्दी जुकाम में भी ये बहुत ही ज़्यादा लाभकारी पाया गया है और ये पौधा सबसे अधिक नमी वाले क्षेत्रों में पाया जाता है और अपने आसपास की नमी को भी ये खींच लेता है। तो दोस्तों हमें आशा है कि ये जानकारी आपको पसंद आई होगी और आप हमारे द्वारा दी गई जानकारी में जो हमने बताए हैं, जो औषधियाँ बताई हैं, उनका भरपूर प्रयोग कर रहे होंगे। और हमारे चैनल को आप सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक और शेयर करते रहें। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।